भाई साहब आपका नाम बताइए। हाँ, मेरा नाम असद अली है। हाँ जी। मैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक में लेक्चरर हूँ। लेक्चरर है। अच्छा भाई साहब एक बात बताइए, आपको क्या परेशानी क्या तकलीफ थी? हाँ, बचपन से मुझे अस्थमा का थोड़ा प्रॉब्लम था। हम्म। आने डॉक्टर ने मुझे इन्हेलर का भी सजेशन किया था। ऐसा एस्ट्रेन रोटोकैप भी लेता था पहले मैं। अच्छा तो और आपको। चलने में थोड़ा मुझे दिक्कत आती थी, सांस फूलता था ऐसा। अच्छा। तो बहुत सारे मसाइल होते थे। ठंडी में अक्सर तकलीफ होती थी हम्म। और बहुत सारी गोलियाँ मुझे रखना पड़ता था। हम्म। तो अभी आप माशाल्लाह अच्छा आपको लग रहा है, तो अभी फिलहाल आप किस चीज़ से अच्छे हुए हैं? हमारे जो साले साहब है राजी अली शाह, उन्होंने मुझे ये जो रेस्पिरिज करके जो है अच्छा, पाउडर दिया था। धनवंत डिस्ट्रीब्यूटर का हाँ रेस्पिरिज पाउडर। हाँ, धर्मवंतरी डिस्ट्रीब्यूटर का रेस्पिरिज पाउडर है। हाँ, साथ में और साथ में जो इसके ये डिटॉक्सिफाई। डिऑक्सीफाई लिया था मैंने। अच्छा। तो मुझे एक ही महीने के अंदर रिलीफ मिला, यानी 60% मेरी बीमारी कम हो गई थी। अच्छा। फिर नेक्स्ट में और लिया तो पूरा 100% मुझे रिलीफ मिला इसके अच्छा, अंदर। आपको इससे इस दोनों प्रोडक्ट से 100% आप क्योर हो गए? हाँ हाँ। तो आप इस प्रोडक्ट से आपको पूरी तरह समाधान है? हाँ बिल्कुल। और आपके जैसे जो अस्थमा के पेशेंट है जिनको सांस लेने में तकलीफ होती है, तो आप इन पेशेंट के लिए क्या बोलना चाहोगे? मैं ये बोलूँगा कि थोड़ा ये एक महीने तक भी अगर आप लोग लेते इसको तो इंशाल्लाह जो है तो आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे आपको इसके अंदर। आप पूरी तरह समाधान है? हाँ हाँ बिल्कुल, एक सेटिस्फाइड हूँ मैं बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, थैंक यू। धन्यवाद।